सावन का पहला बादल उसका काजल बन जाए। मौज उठे सागर में जैसे ऐसे कदम उठाए। रब ने जाने किस मिट्टी से उसके अंग बनाए। छम से काश कहीं से मेरे सामने वो आ जाए। भोली सी सूरत आंखों में मस्ती, दूर खड़ी शर्माए। आय हाय एक झलक दिखलाए कभी कभी